करे चिथरुआ अब इन तो काम कलिया देखली तो दिल्ली से ले ओहोत बिना में खेत में धान काटे आई गई ले। का बताई चिदोरन काका, हम सोचे छठ पूजा आई है, चली अब घर का टिकट कटवाई, लेकिन हमें ना पता रहा घरे पहुँचते मेहरुआ हमारी धान कटवाई। अरे वो तो दूर का बात है चिदोरन काका, हम जैसे आज बैगवा धैली हम सोचली लावतन की आराम करी, तब तक मेहरुआ काज बा दूठी साया साड़ी है, पहले वो का धोवक पड़ी। ससुर करी ऐसे दिन भर बैठ के खाली मोबाइल चलावल है और हुकुम दे के कुल काम हम ही करवावल है। चुप्पा रहे ना तो पटकी पटका हो जाये। करे चिथरुआ तोर मेहरुआ बड़ी खड़ूस है रे। अरे देखते आकर दोगलई ऐसे ही हमसे पलंगियों पे लड़ल है, 27 बार कहला तब जाकर खिचुम्मा देले। एकर मतलब चिथरुआ तोर जिंदगी बड़ी दुखदायक कटल है। हाँ चिदोरन काका, पड़ोसन से पटेल